हेलो फ्रेंड्स, आपको स्वागत है टेक्नोमन में। गाइस इस वीडियो में जब हम बात करने वाले हैं गाइस वीवो के बारे में। हाँ गाइस, वीवो का एक नया स्मार्टफोन जो है ये 20 फरवरी को लॉन्च होने वाला है। हाँ गाइस, ये वीवो ने खुद अनाउंस किया है अपने एक हैंडल पे, ट्विटर हैंडल में आप देखेंगे तो ब्लॉक योर डेट 20 फरवरी यहाँ पे लिखा हुआ है। मैं आपको बता दूं ये जो फोन होने वाला है ये होने वाला है वीवो V15 प्रो, जिसके मैं बहुत एक्साइटेड हूँ यार गाइस। क्योंकि आप लोगों को पता होगा, आप लोग बोल रहे हो यार अरमान तू वीवो के लिए एक्साइटेड है। हाँ गाइस, क्योंकि वीवो ऐसा कुछ धमाका लेके आने वाला है ये 15 के साथ, प्रो के साथ। जैसे कि आप लोगों को पता है वीवो का पिछले साल एक फोन लॉन्च हुआ था, वीवो नेक्स्ट, जो बहुत चला था और अभी भी चल रहा है। तो वैसे ही कुछ ये जो वीवो V15 प्रो आने वाला है, तो इसको पूरा देखिए, मैं बहुत एक्साइटेड हूँ। पूरा वीडियो देखिएगा और प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल के लिए सब्सक्राइब। और भाई मतलब पूरा वीडियो देखो यार। आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। गाइस आप लोगों को भी लग रहा होगा कि यार अरमान इतना एक्साइटेड क्यों है। गाइस मैं रात में बहुत उठ के वीडियो वापस बना रहा हूँ उसको, क्योंकि मुझे मतलब ये वीडियो बहुत अच्छा चाहिए था और बहुत ही मस्त वीवो ये फोन लॉन्च करने वाला है। तो गाइस चलिए बात करते हैं सबसे पहले इसके इंडियन लॉन्च डेट के बारे में। जैसे कि मैंने बताया आपको, ये 20 फरवरी को इंडिया के अंदर देखने मिलने वाला है। उन्हें खुद वो दे दिया है। गाइस अब बात करते हैं इंडियन प्राइस के बारे में सबसे पहले। तो गाइस जैसे कि आप लोगों को होता है तो जो वीवो के स्मार्टफोन्स होते हैं, ये नेक्स्ट सीरीज जो आपको 40,000 के ऊपर जाती है, मगर जो वी सीरीज होती है ये आपको 25 या तक जाती है। तो अभी ये जो फोन होने वाला है इसमें बहुत सारे भरतूम मतलब आपको स्पेसिफिकेशन देखने मिलते हैं, तो ये 25 से 30 तक जाएगा, 30 के आगे नहीं जाएगा, ये मुझे लगता है। कि चलिए मैं यहाँ पे बात करते हैं कुछ इसके स्पेसिफिकेशन के बारे में। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे बात करता हूँ इसके डिज़ाइन के बारे में। तो कोई इसमें डिज़ाइन आप लोग बहुत प्रीमियम टाइप का मिलता है और आपको पीछे ट्रिपल कैमरा मिलता है, सामने एक पॉपअप नॉब, मतलब जो पॉपअप हमें मिलता था वीवो नेक्स्ट में, वैसे ही कैमरा मिलता है जो मुझे बहुत पसंद है। यहाँ पे हम बात करते हैं इसके डिस्प्ले के बारे में। तो यहाँ पे आपको मिलने वाला है सेम वीवो नेक्स्ट जैसा डिस्प्ले। आपको यहाँ पे 6.59 इंच का एक फुल HD प्लस का डिस्प्ले जो सुपर एमुलेट डिस्प्ले है, और आपको एक भी बॉडी स्क्रीन नहीं मिलती, पूरा डिस्प्ले है, पूरा डिस्प्ले जैसे हमें वीवो नेक्स्ट में मिलता था। तो डिस्प्ले गाइस मुझे बहुत मतलब सुपर एमुलेट भी मिलता है, तो डिस्प्ले एक नंबर क्वालिटी होने वाली। तो आप डिस्प्ले के मामले में बिल्कुल भी चिंता मत करिएगा। गाइस अब बात करते हैं इसके रैम और स्टोरेज के बारे में। 2 वेरिएंट में आएगा, 4 GB रैम और 64 GB, और 6 GB रैम और 128 GB, शायद से 8 GB रैम भी वो लॉन्च कर देगा। चलिए बात करते हैं इसके हार्ड के बारे में। तो यहाँ पे आप लोगों को स्नैपड्रैगन का 675 का प्रोसेसर देखने मिलने वाला है, जो अभी तक कंफर्म नहीं है, बट हाँ हो सकता है, बट होता है तो मेरे हिसाब से ठीक बात नहीं है, क्योंकि ओवर प्राइस हो जाता है। मैं इस प्राइस में एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि स्नैपड्रैगन 835 दे दे मतलब वीवो, तो डेफिनेटली बहुत अच्छी बात है। आपको इस बार माइक्रो SD कार्ड का भी स्लॉट मिल जाएगा, पिछली बार नहीं दिया था वीवो एक्स में, तो डेफिनेटली आई थिंक बहुत ही अच्छी बात दे दी है यहाँ पे। इस बात करते हैं इसके कैमरास के बारे में, क्योंकि यहाँ पे कैमरा ही तो है फोन, वीवो कैमरा फोन। तो ये चलिए अब सबसे पहले मैं बात करता हूँ उसके पॉपअप कैमरा के बारे में, क्योंकि वो ज़्यादा हाईलाइटिंग फीचर है। क्योंकि आपको पता जैसे पता है गाइस, अभी तक जो हाईएस्ट सेल्फी जो होती है वो 25 मेगापिक्सल की सोनी का IMX486 का सेंसर आया इंडिया में, जो रियलमी U1 के साथ आया और बहुत सारे फोन के साथ आ चुका है। मगर गाइस यहाँ पे वीवो जो है 20 तारीख को कुछ ऐसा धमाका करने वाला है। इसमें आपको मिलने वाला है गाइस 32 मेगापिक्सल का पॉपअप कैमरा। हाँ गाइस, सेल्फी कैमरे में आपको 32 मेगापिक्सल मिलेगा और HDR मिलेगा, और 1080 के आप 30 FPS में आप इसको वीडियो भी रिकॉर्ड कर सकते हो। तो बहुत ही बेहतरीन पॉपअप कैमरा आप लोगों को देखने इस बार मिलने वाले। 32 मेगापिक्सल मतलब इंडिया में सबसे ज़्यादा आप बोल सकते हैं, इतना आप लोगों को इसमें कैमरा देखने मिल रहा है। इस बात करते हैं रियर कैमरे के बारे में, तो यहाँ भी आपको ट्रिपल कैमरा मिल जाते हैं। तो बहुत मतलब यार ये फ़ोन मैं बोलूँगा टोटली कैमरा, मतलब जिनको कैमरा पसंद है, एक DSLR लेना है ना, ये ले लेना, बहुत ही अच्छा काम हो जाएगा आपका। इस बात करता हूँ सबसे पहले इसके पहले कैमरे की। तो गाइस यहाँ पे आपको एक 48 मेगापिक्सल का कैमरा मिलेगा। वीवो भी आपको 48 मेगापिक्सल देगा, MI दे रहा है सब, तो वीवो भी उसमें जाएगा। तो 48 मेगापिक्सल का आप लोग को कैमरा मिलेगा फर्स्ट में, जो प्राइमरी लेंस होगा। फिर उसके बाद सेकंड मिलेगा आपको 8 मेगापिक्सल का ऑटो फोकस लेंस। फिर आपको मिलेगा 5 मेगापिक्सल का, जो आपको डेप्थ सेंसिंग में हेल्प करेगा, जो f2.4 एपर्चर के साथ आएगा। तो डेफिनेटली जो कैमराज होने वाले हैं वो बहुत अच्छे होने वाले हैं। अब जब आएंगे तो मैं आप लोग को जरूर मैं वीवो के शोरूम में वहाँ जाऊँगा, बात करता हूँ, शायद वो मुझे दे दे, तो मैं आपको ज़रूर जो है वो अनबॉक्सिंग और एक हैंड्स ऑन पूरा कोशिश करूंगा, क्योंकि बहुत बहुत ही बढ़िया फ़ोन होने वाला है। बात करता हूँ तो यहाँ पे वीडियो आप 2K वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो, 4K का पता नहीं है कि नहीं, बट यहाँ पे डुअल LED लाइट आप लोगों को देखने मिल जाती है, HDR मोड मिलता है, पैनोरामा मोड मिलता है, तो सब आपको यहाँ पे कैमरा में मिल जाता है। तो कैमरा की वजह से आप ना चिंता मत करो। और सबसे अच्छी बात है यहाँ पे आपको 3.5mm जैक दे दिया गया है, तो ये भी एक आप लोगों को बहुत अच्छी बात है। चलिए मैं बात करते हैं इसमें आपको सबसे मेन हाईलाइटिंग फीचर, क्योंकि 25,000 में हमें ये सबसे अच्छी चीज़ मिलती है कि इसमें हमें इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है। हाँ गाइस, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर इसमें मिलेगा, जो डेफिनेटली मुझे बहुत अच्छी बात लगी, और वीवो अपने इस फोन में भी ला रहा है, बहुत अच्छी बात है। देखने की बात करता हूँ इसमें बैटरी के बारे में, क्योंकि यार वीवो की जो बैटरी होती थी, मैंने V5 खरीदा था, बैटरी इतनी खास नहीं होती थी, मेरे आधा दिन में खत्म हो जाता था। 3000 mAh की थी इस बार, मगर यहाँ पे आपको दोस्तों 4500 mAh की बैटरी देखने मिलेगी, जो सुपर इन लोग का पता नहीं फ्लैश होता है वीवो का, वो आपको उसके साथ मिलने वाला है।
मतलब इतनी सारी इसकी जो है मतलब इतनी अच्छी अच्छी बातें हैं जो मुझे बहुत पसंद आ रही हैं, जो मतलब वीवो का देख के मुझे बहुत खुशी हो रही है कि वीवो भी ऐसे काम कर सकता है, तो मुझे बहुत खुशी हो रही है। और आप बताओ क्या आप लोगों को अच्छा क्या लग रहा है वीवो के फ़ोन में, जरूर कमेंट करके बताना कि आप लोगों को कौन कौन से फीचर जो वीवो के अच्छे लगे हैं। एंड्रॉइड पाई आउट ऑफ द बॉक्स मिलेगा आप लोगों को, और ये ही है पूरा वीवो नेक्स्ट 2 बोल सकते हैं, मतलब नेक्स्ट का एक छोटा वर्जन आप बोल सकते हैं। तो वीवो V15 Pro जो मैं आई थिंक मैं डेफिनेटली इसको बाय करूंगा, एंड आप लोगों को भी एक रिव्यू देने की पूरी कोशिश करूंगा। तो इस आप मुझे कमेंट करके बताओ कि यार ये 25-30 हज़ार रुपये के बजट में आता है तो क्या ठीक है क्या नहीं, क्योंकि यार मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। बट यार मुझे जो स्नैपड्रैगन 675 का जब मैंने सुना, तो वैसे मैं तो हूँ जो मैं इंसान हूँ, उतना परफॉर्मेंस मेरे को नहीं चाहिए होती, बिकॉज मेरे को कहीं हैवी गेम नहीं खेलना होता और कोई ज़्यादा मोबाइल में इतना हैवी लोड नहीं करना, तो मैं तो खरीद सकता हूँ। बट जो लोग गेमिंग के लिए लेते हैं तो देखना पड़ेगा यार कि क्या देते हैं वीवो। शायद वीवो स्नैपड्रैगन 835 दे दे, 45 दे दे, देख लेते हैं। 845 के साथ आता तो डेफिनेटली वीवो तो भैया हर जगह छा ही जाएगा ये फ़ोन के साथ। तो वैसे बस इस वीडियो बस इतना ही, थोड़ा लंबा वीडियो बना है उसके लिए माफ़ी, बट मैं अपनी जो खुशी है वो आप लोगों के साथ जाहिर करना चाह रहा था इस वीडियो में। वीडियो पसंद आई तो प्लीज वीडियो को लाइक करना, चैनल को लिए सब्सक्राइब। और हाँ गाइस, जो टाइटल मैंने अनबॉक्सिंग लिखा हुआ है इसलिए क्योंकि जो है इसकी अनबॉक्सिंग लीड आउट होकर आई है, इसलिए हमें यहाँ पे पूरी स्पेसिफिकेशन आ गई है, मैं ऐसे ही अनबॉक्सिंग नहीं लिखता हूँ। तो इस वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और चैनल कर लेना सब्सक्राइब। और अभी तक आपने हमारे चैनल को शेयर नहीं किया अपने दोस्तों के साथ, जरूर से शेयर करो। हम ऐसी डेली वीडियोस आप लोगों के लिए लाते रहते हैं। और आज तो संडे, हैप्पी संडे सबको। अच्छे संडे मना रहे हो कि नहीं जरूर बताओ, और लाइक जो है वो भोर के करो, क्योंकि यार ये वीडियो बहुत मेहनत से बनी है। प्लीज लाइक कर देना। चलो मिलते हैं आप लोग नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।